मैं आप लोग के लिए और एक नया वीडियो लेके आया हूँ। ये शॉर्ट जगह का अंदर आप लोग डाइनिंग टेबल अगर बनाना चाहते हो कैसा बनाएगा, इसीलिए आप लोग के लिए वीडियो तो बनाया है। देखो अगर आप लोग को अच्छा लगता है क्या, हाँ कमेंट और लाइक करो। 1 2 3 कर दूंगी तुम्हें पागल, 1 2 3 कर दूंगी तुम्हें पागल, 1 2